वेलकम टू न्यू ब्लॉग। तो कल है पूजा फ्रेंड्स, तो आज हम लोग का पूरा साफ सफाई चल रहा है घर पे। मतलब कल तो पूजा है, तो विश्वकर्मा पूजा है, तो आज पूरा घर में साफ सफाई चल रहा है। तो आज ये एक अलग ब्लॉग बनाऊंगी, फर्स्ट टाइम पूरा डेली ब्लॉग बनाऊंगी। तो चलिए आज पूरा दिन हमारे साथ रहिए। और ये फर्स्ट हिंदी ब्लॉग है फ्रेंड्स, अगर कुछ गलती होता है तो माफ कर दीजिएगा। तो चलिए आज का दिन पूरा साथ रहिए हमारा, और हम क्या क्या करते हैं पूरा दिन ये आपको दिखाएंगे। चलिए ये देखिए फ्रेंड्स, घर कितना बिखरा हुआ है आज। और आज बहुत ज़्यादा धूप दे रहा है, बहुत गर्मी होगा। यहाँ सुबह को पानी उठा लिया था, क्योंकि पानी अगर सुबह को नहीं उठाते हैं तो बाद में नहीं मिलता है पानी। यहाँ पे देखिए बिस्तर को मैं ठीक कर लेती हूँ, क्योंकि सुबह का सबसे पहला काम यही होता है। तो आज का वीडियो बहुत लंबा होने वाला है। चलिए फ्रेंड्स, थोड़ा ये मेरा सिलाई मशीन है, तो इसको भी थोड़ा सा साफ सफाई कर लूँगा। देखो फ्रेंड्स, आज बहुत गर्मी भी दिया है, बहुत गर्मी दिया है। और बहुत गर्मी में इतना काम करके वीडियो करना पॉसिबल नहीं है, फिर भी कर रही हूँ। आप लोग प्लीज सपोर्ट करना जरूर। देखो दोस्तों, वो मकड़ा का जाल बहुत हो गया घर पे, वो भी दीदी सफाई कर रहा है। देखो बांस का घर में बहुत ज्यादा होता है। देखो दीदी चूल्हा लेप रहा है। बेड़ा को मुछ रहा है कपड़े से, बहुत गंदा हो गया है। वो देखो ब्लेड, बहुत गंदा हो गया है। हाँ, ये दुर्गा पूजा के टाइम पे थोड़ा सा कलर कर दूंगा शायद, अगर कैसा होगा तो। और देखो बारिश भी हो रहा है, इधर में बारिश भी हो रहा है। ये देखिए फ्रेंड, हमारा साफ सफाई कंप्लीट हो गया है, पूरा पूरा क्लीन हो गया है चूल्हा। ये देखिए मम्मी आके पूजा भी कर लिया है, नहा के पूजा खत्म। किचन भी बहन ने पूरा कंप्लीट कर दिया है साफ सफाई। ये पापा ने सब्जी काट के रखा है। ये देखिए, ये बाथरूम भी साफ सफाई हो गया है पूरा सा। ये कॉलोनी का जितना बर्तन है सब हमारे घर पे आ गया है, जैसा लग रहा है। इतना सारा बर्तन, बाप रे, थक गया है हम लोग साफ करते करते। ये बोतल वगैरह भी हो गया है सामान का। अभी हम लोग का यह का खत्म हो गया है, तो अभी हम लोग नहाने के लिए जाएंगे नदी में। देखिए बारिश हो रहा है, तो मिमी भी आ गया है घर पे। क्या हुआ मिमी, बारिश हो रहा है? तो चलिए फ्रेंड, हम नहा के आके मिलते हैं फिर से दोबारा। तब तक के लिए मेरे वीडियो में रहेंगे आप लोग। चलिए। हेलो फ्रेंड्स, हम लोग नहा के आ गए हैं। तो आके देख रहे हैं कि मम्मी ने खाना बना लिया है। तो मैं और बहन डायरेक्ट खाने पे बैठ गए हैं, क्योंकि सुबह से नहीं खाया है हम लोगों ने। आज इतना साफ सफाई करने में बिजी थे कि सुबह को तो खाना ही नहीं हुआ है। तो अभी डायरेक्ट हम लोग खाने के लिए बैठ गए हैं। ये देखिए निरामी सब्जी है, सब सब्जी से एक सब्जी बनाया है मम्मी ने। तो सिर्फ खाना ऐसे एक ही सब्जी है, वो इसी से आज काम चलाना पड़ेगा। बहुत टेस्ट हुआ है ना? मुझे तो बहुत भूख लगी है, मैं कुछ बोल नहीं पा रही हूँ। एक्चुअली हम लोग सुबह से कुछ नहीं खाए हैं, तो सिर्फ सुबह में हम लोग चाय पिए थे और काम पे लग गए हैं हम लोग। तो इसका वजह से बहुत भूख लग गया है, और नदी में जाके और भूख लग गया है ना, नहाते नहाते।
कल पूजा है, बहुत सारा काम है। और जितना सारा काम करते करते थक गया, और कल का वाला तो छोड़ ही दो। मुझे अभी से नींद आ रहा है। खाना खा के सो जाना, बाकी का काम मैं कर दूंगा। नहीं वो बात नहीं, कल का काम सुनकर। कल का वाला तो करना ही पड़ेगा, वैसे भी नहीं करके तो उपाय नहीं है। वैसे कल सब कुछ छोटा बहन को करना है, क्योंकि मैं तो ड्यूटी पे चला जाऊंगी, फिर बहन को करना है सब काम। मैं जितना सकती हूँ सुबह को करके जाऊंगी, फिर उसके बाद तो उसी को देखना है। मैं भी ज़्यादा कुछ नहीं कर पाऊंगी। और मम्मी तो बेबी को लेके बिजी रहती है, उसको रखना पड़ता है। इतना गर्मी है, पानी पीते पीते पेट भर गया। और आज बहुत गर्मी दिया हुआ है, आज ही इतना गर्मी देना था, इतना काम था। मुझे ये नहीं खाना। मैंने सब एक साथ मिक्स कर लिया। हेलो, खाने से हो गया, क्या फर्क पड़ता है, पेट भरने से हो गया। मुझे भी पूरा नींद आ रहा है आँखों में, मतलब खा नहीं पा रही हूँ। अभी भी बहुत सारा काम बाकी है खाना खा के। और हम लोग का तो पानी इतना दूर से लाना पड़ता है लोगों को, घर से, नदी से, उसमें हम लोग आधा मर जाते हैं। टेस्ट हुआ है ना सब्जी? अभी भी मम्मी सब्जी बहुत टेस्ट। वैसे मम्मी खाना नहीं बनाती है, जब खाना बनाती है एकदम आलू बम्पर बनाती है। ज़्यादातर हम लोग ही बनाते हैं खाना, मम्मी। चलिए फ्रेंड, आज का ब्लॉग कैसा लगा है? फर्स्ट टाइम इतना लंबा ब्लॉग किया है, वो भी हिंदी में किया है, तो कैसा लगा है आप लोग ज़रूर बताना। और लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना फ्रेंड लोग, क्योंकि इतना तकलीफ से बनाए हैं, आप लोगों ने देखा ही है, इतना गर्मी हो रहा है। तो बहुत, मैं तो मुझे अभी नींद रही है, मैं बोल भी नहीं पा रही हूँ। तो खाना तो खाना ही है, भूख भी बहुत जबर लगी है। तो मेरा तो फिनिश, बहन ने खा लिया है, मैं धीरे धीरे से खा रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का डेली ब्लॉग, पूजा का ब्लॉग, विश्वकर्मा पूजा का ब्लॉग, तो वो कैसा लगा है आप लोग को, आप लोग ज़रूर बताना। और लाइक कमेंट ज़रूर करना, खराब होने से भी कमेंट करना, अगर अच्छा लगे वो भी कमेंट करना। कोई नहीं, आप लोग जो बोलेंगे वो हम लोग फॉलो करेंगे जितना हो सके। तो आज के लिए टाटा बाय बाय गाइस। तो बहन बोल दो, टाटा बोल दो। हम लोग आज के लिए यहाँ पे ख़त्म करेंगे। टाटा फ्रेंड्स।